हाय गाइस एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज मेरे पास एक एक्टिवा 125 है जो कि BS6 है और इसमें स्टार्टिंग प्रॉब्लम और आपका स्टार्ट बंद होने का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो इसको आज हम लोग सॉल्व करेंगे। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए इसका वीडियो शुरू करते हैं। देखिए हम लोगों ने चाबी को ऑन किया और ब्रेक को दबाया और देखिए कभी कभी मतलब स्टार्ट होते हैं और कभी कभी नहीं होते हैं। देखिए बंद हो जा रहा है स्टार्ट जो है और अभी काम ही नहीं दे रहा, देख सकते हैं। तो उसको आज हम लोग सॉल्व करेंगे। तो देखिए इसका हम लोगों ने वायरिंग का काम किया था क्योंकि इसका इश्यू का प्रॉब्लम था, इश्यू में शॉर्ट हुआ था जिसकी वजह से हम लोगों ने वायरिंग पूरा चेक किया था। और वायरिंग चेक करने के बाद हमारा ये स्विच जो है ये थोड़ा सा लूज कनेक्शन था जिसकी वजह से इसका स्टार्टिंग प्रॉब्लम था। तो अभी इसको अच्छे से लगाएंगे और लगाने के बाद और स्टार्ट भी अभी हो रहा है। मैं आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ। चाबी को ऑन किया और अभी देखिए गाड़ी जो है वो स्टार्ट भी हो रहा है। मतलब इसका एक कनेक्शन में थोड़ा सा प्रॉब्लम था, तो आपके साथ भी ऐसा हो सकते हैं। तो इसलिए इसको पहले एक बार चेक कर लीजिएगा। आपका भी कनेक्शन कभी कभी लूज़ हो सकता है, तो इसकी वजह से स्टार्टिंग प्रॉब्लम भी होता है और फ्यूज़ का शॉर्ट सर्किट का प्रॉब्लम भी होता है। तो लेंगे उसके बाद प्रॉब्लम जो है वो हमारा सॉल्व हो जाएगा। स्विच को हम लोगों ने लगा दिया है, देख सकते हैं, और प्रॉब्लम जो है वो भी सॉल्व हो गया। एक बार मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो देखिए गाड़ी एकदम आराम से स्टार्ट हो रही है, देख सकते हैं। तो कभी कभी आपके साथ भी ऐसा प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो पहले आप लोग एक बार स्विच चेक कर लेना और उसके बाद ही बाकी वायरिंग वगैरह जो है वो चेक कर लेना। तो होप करता हूँ को वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा तो एक लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।